भाई यहाँ पे एक डैम में से पानी आ रहा है, आपको दिखाते हैं दिख रहा है। ये देखो बिल्कुल पास हमारे, और ये देखो डैम का पानी क्या खतरनाक हो रहा है। और ये सकते आप, ये एडवेंचर आपको देखने को मिलेगा तो ये देखो कितना डेंजरस लग रहा है। ये पानी के फुव्वारे आ रहे हैं, यहाँ तक आ रहे हैं।